So welcome back to my YouTube channel guys. So की हाल चाल, I hope you all are fine. So न्यू डे है, न्यू ब्लॉग की स्टार्ट करते हैं। आपको हमने जो एक लास्ट एपिसोड में कोटी विलेज हम जो गए थे, मैं आपको आधी लोकेशन दिखाई थी। तो इस व्लॉग में आपको मैं एक कोटी विलेज में ही आगे की लोकेशन दिखाता हूँ, और जो मैं वाटरफॉल का दिखाने वाला था वो वाटरफॉल आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो बने रहिए वीडियो में, चलते हैं, लेट्स गो। सो गाइज़, लास्ट टाइम जो व्लॉग था वो पीछे आपको कभी एक वीडियो में दिखा होगा, रिवर हमने वहाँ दिखाया था। लेकिन इस बार का जो है लोकेशन, ये कुछ यहाँ पर जाके दिख रहा है आपको, वहाँ पर से वाटरफॉल सा आ रहा है। सो जो इसका ऊपर जाके स्रोत है, हमें वहाँ पर जाना है। और जो मंदिर है, हमें मंदिर के पास से रास्ता है। चलो चलते हैं, फिर आपको वो भी दिखाते हैं। आप नज़ारा तो देखिए यार, क्या अल्टीमेट नज़ारा है। चीड़ का बगीचा, ग्रीनरी, और ऊपर बादल ऐसे हो रहे हैं। मंदिर के पास हम पहुंच गए, और ये मंदिर के पीछे से रास्ता जा रहा है अपनी लोकेशन की तरफ। अभी एग्जैक्टली तो हमें भी नहीं पता कि यही रास्ता है, बट देखते हैं, कहीं ना कहीं तो लेकर ही जाएगा। आगे चीड़ का बगीचा है, और जहाँ तक मुझे पता है चीड़ के बगीचे से रास्ता है। तो करते हैं सर्च। हरियाली देखो, क्या ही ग्रीनरी चमक रही है यार, अमेजिंग व्यू। इस वजह से ये प्लेस को हिडन रहना चाहिए, बिकॉज अगर यहाँ ह्यूमन प्रेजेंस ज़्यादा हो जाए तो जो ब्यूटी है ना, ये ऐसी नहीं रहेगी, ये हालत ख़राब कर देंगे। सो धीरे धीरे पानी से पास से होते हुए जा रहे हैं। ये पानी ऊपर पहाड़ से आ रहा है, और सामने देख रहे हैं चीड़ का बगीचा। तो हमें इस चीड़ के बगीचे में जाना है। जो प्रॉपर लोकेशन का वो आगे व्यू स्टार्ट हो जाएगा, कि चीड़ के बगीचे से स्टार्ट होगा। तो चलो चलते हैं, फिर देखते हैं आगे और क्या मिलता है। सो फाइनली चीड़ का बगीचा स्टार्ट हो गया, और उसी के साथ व्यू भी अल्टीमेट होता जा रहा है। तो जो हमने कुछ अपनी जो ट्रैक की जर्नी है वहाँ से स्टार्ट करी है, और अभी हम यहाँ पर आ चुके हैं। और अगर आप देख रहे हैं तो सामने आपको एक रिवर दिख रही होगी। देखो मैं दिखाता हूँ आपको, ये हमारी जमुना जी है। जमुना पार किया तो हम पहुँच गए हिमाचल। तो ये जो विलेज आप कह सकते कि उत्तराखंड का और हिमाचल के बॉर्डर के बीच में आता है। और इस समय फन फैक्ट, जो मेरे को नेटवर्क कनेक्शन आ रहा है वो हिमाचल का आ रहा है। लोकेशन कितनी प्यारी है। फिर हम अपने जो हिडन वाटरफॉल है उसके पास आ रहे हैं। तो आपको दिख रहा है वो सामने, वहाँ पर से पानी आ रहा है। तो हमें वहाँ पर जाना है। तो चलो अब सीधा वहीं मिलते हैं। तो यहाँ थोड़ा सा टूटा हुआ है, और लकड़ी वगैरह से लगा के कर रखा है। थोड़ा सा रिस्की है, बट चलो आराम आराम से हो जाएगा ये भी। सो फाइनली हम अपने वाटरफॉल के काफ़ी क्लोज है। आवाज़ आ रही है वाटरफॉल की, तो पहुँच गए हैं हम। चलो वाटरफॉल पे पहुँच के आपको वहाँ का भी दिखाते हैं व्यू।
सो गाइस आई एम श्योर ये ब्लॉग में आपको नई लोकेशन देख के काफ़ी मज़ा आया होगा। तो अब वापस चलते हैं घर की तरफ, काफ़ी देर हो गई है। सो ये ब्लॉग यहीं एंड करते हैं। सी यू इन नेक्स्ट ब्लॉग, टिल देन बी सेफ।